जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं माय बिग इन्फो यूट्यूब चैनल। जैसे कि आपको पता है, हमने लास्ट टाइम भी वीडियोस वगैरह बनाए थे आईपैड के लिए। आईपैड लेकर आए थे हम, और आज हम लेकर आए हैं आईपैड के लिए मैजिकल कीबोर्ड। आज हमने दो कीबोर्ड मंगाए हुए हैं जो कि आईपैड की तरफ से आते हैं, और लगभग एक की जो कीमत है 25,000 है एक की कीमत। तो हमारे पास दो आईपैड के जो मैजिकल कीबोर्ड है वो आए हुए हैं। मैजिकल कीबोर्ड कह सकते हैं इसको, साथ में इसको एज ए कवर भी यूज कर सकते हैं आप आईपैड में। तो आईपैड की अगर अनबॉक्सिंग देखनी है तो आप आई बटन में जाके देख सकते हैं, वहाँ पे हमने पूरी उसकी अनबॉक्सिंग बताई हुई है। साथ में आईपैड के कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग आज हम करने वाले हैं और बताने वाले हैं। इसको ओपन करते हैं और दिखाते हैं किस तरीके से इसके अंदर क्या क्या निकलता है और कैसे आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं अपने आईपैड के साथ में। तो आज की वीडियो में यही रहने वाला है। यदि आपको आईपैड लिया है और आपको उस मैजिकल कीबोर्ड की ज़रूरत है या नहीं है, इस वीडियो में देखने के बाद आपसे वो कंफर्म हो जाएगी। और इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी हेल्प मिले इस कीबोर्ड के बारे में, इस मैजिकल कीबोर्ड के बारे में, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वाली वीडियो आपके लिए लेकर आते ही रहते हैं। तो चलिए जल्दी से कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं किस तरीके से ये निकलता है कीबोर्ड, और क्या ये कीबोर्ड आपके लिए हेल्पफुल रहेगा या नहीं। चलिए आज करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो ये है, यहाँ पर आपको ब्रांडिंग मिल जाएगी आईपैड मैजिकल कीबोर्ड के सामने से तरफ से, और साइड में बात की जाए पीछे की तरफ तो यहाँ पे आईपैड में लिखा हुआ है, और ये कैसे यूज़ होगा इस तरह के आपको बताया भी गया है। इस तरह से रख सकते हैं, ऐसे रख सकते हैं, ये नीचे का निकाल के। तो इस तरीके से यहाँ पर डिटेल दी गई है। और ये किसको सपोर्ट करता है, आईपैड 10th जनरेशन और ये सारी चीज़ों को यहाँ पे सपोर्ट करता है। ये 10th जनरेशन के लिए है, ये ध्यान रखिए। यहाँ पे सारी बाकी डिटेल है वो सीरियल नंबर वगैरह दिया गया है। चलिए ऐसे कर लेते हैं। इसकी जो अनबॉक्सिंग वो काफ़ी गजब की होती है। देखिए आप यहाँ पे देख पाएंगे, इस तरीके से यहाँ पे निकालने के लिए होता है। आप यहाँ से ऐसे निकाल सकते हैं और उसका अनबॉक्सिंग इसी तरीके से की जाती है। मतलब जो पैकिंग है वो कुछ इस तरीके से आपको मिलती है आईपैड की इस पर। तो उसको कर दिया जैसे ओपन, और इसके अंदर आपको इस तरीके से पैक होके मिलता है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिख रहा है, काफ़ी भारी है, और बाकी तो कुछ नहीं है इसके अंदर। तो इसको अभी निकालते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसको रखते हैं साइड में। तो ये रहा, यहाँ से ओपन करते हैं, और काफ़ी बढ़िया सी पैकिंग में, बहुत ही गजब। ये साइड इसका पेपर रखा हुआ था, इसमें रखते हैं साइड में। और ये पूरा कीबोर्ड, ये पेपर वगैरह में रैप करता है, तो ये साइड में रखते हैं इसको। तो ये रहा कीबोर्ड। तो ये जो है बेस इसका है, मतलब आप कीबोर्ड का नीचे का हिस्सा जो है मैग्नेटिक लगा के आप चिपका उसको मैग्नेट कर सकते हैं। तो ये तो इसका बेस, और ये है इसका मैग्नेटिक फील्ड जो कि पीछे आपके टैब के कवर टैब के पीछे चिपक जाएगा। उसके बाद चिपक जाने के बाद आप इसको ऐसे सिंगल भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब आप इसको ऐसे ओपन कर सकते हैं इस तरीके से, और आप ऐसे टैब को डायरेक्टली भी यूज़ कर पाएंगे। अभी फ़िलहाल हमारे पास आईपैड अवेलेबल नहीं है, अदरवाइज़ हम आपको दिखाते हैं अनबॉक्सिंग जितनी की थी उसकी। तो इस तरीके से यहाँ पर वो टैब मैग्नेट हो जाता है और नीचे से ऐसे ही लग जाता है। तो इस तरीके से आप इसको पूरा देख पाएंगे, ऐसे बन जाता है आपका जो कीबोर्ड के साथ आपका जो पूरा डिवाइस कुछ ऐसे ही दिखाई देता है। बाकी हम आपको पिक्चर्स दिखा देते हैं अपने डिस्प्ले पर।